राहुल गांधी तो बार बार अपनी हर पब्लिक मीटिंग में ये कहते हैं कि ये जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है इसमें उन्होंने अमिताभ बच्चन को देखा। राहुल एंड कंपनी 2000 गुजरात के चुनाव के दौरान उनको यह तक नहीं मालूम था कि मंदिर में जाना कैसे बैठना है। ऐसे लगता था जैसे कोई नमाज पढ़ने के लिए गया हो। तो पुजारी ने समझाया, कहा भैया ये मंदिर है, मस्जिद नहीं है, पालती मार करके बैठिए, पूजा करना है तो पालती मार करके बैठिए। शर्म आनी चाहिए इस प्रकार की भाषा का उपयोग करने में कि कोई गरीब नहीं था। ये श्रमिक कौन थे जो मंदिर का निर्माण कर रहे हैं, उनका महिमा मंडन प्रधानमंत्री, वे कुर्सी में बैठे थे, प्रधानमंत्री जी उनके पास जा करके पुष्प से वर्षा करके उनका सम्मान कर रहे थे।